लोग कहते हैं बातें करो, मन में कोई बात है तो बोल दिया करो, पर असल में कोई सुनना नहीं चाहता। सलाह सब देना जानते हैं पर कोई समझना नहीं चाहता। काश कोई सिर्फ बात सुन सके, ना जज करे ना सलाह दे, बस हमको सुन सके। पर ऐसे लोग बड़ी किस्मत से मिला करते हैं। आज के जमाने में लोग किसी को वक्त नहीं दिया करते।